নমস্কার দর্শক বন্ধুরা রেস স্পোর্টসের পর্দায় আপনাদের সকলকে স্বাগত জানাই এই মুহূর্তে আমরা রয়েছি নৈহাটি স্টেডিয়ামে চলতি কলকাতা লীগের সবথেকে বড় জয়টা পেয়ে গেল মোহনবাগান পাঁচ এক গোলে টালিগঞ্জ অগ্রগামীকে হারালো ডেগি কার্ডোজোর দল যে বড় জয়টা লক্ষ্যে ছিল বা যে জয়টা চাইছিল মোহনবাগান সেই জয়টা কিন্তু আজকে তারা পেয়ে গেল এবং অবশ্যই এই জয়ের ধারাবাহিকতা তারা বজায় রাখার চেষ্টা করবে প্রথমার্ধে মুহুরমুহু আক্রমণ করেও কিন্তু টালিগঞ্জ অগ্রগামীর রক্ষণ ভেদ করে গোলমুখ খুলতে পারেনি মোহনবাগান তবে দ্বিতীয়ার্ধের শুরুতেই টালিগঞ্জ অগ্রগামীর আত্মঘাতী গোলে প্রথমে এগিয়ে যায় মোহনবাগান তারপরে সুহেলের হ্যাট্রিক এবং একেবারে শেষ মুহূর্তে সালাউদ্দিন আদনানের গোলে পাঁচ গোল সম্পূর্ণ করে তবে দ্বিতীয়ার্ধে মোহনবাগানও একটি গোল হজম করে সেটাও কিন্তু আত্মঘাতী গোল সৌরভ ভানোওয়ালার আত্মঘাতী গোলে পাঁচ এক ফলাফল হয় তবে আজকের এই গোলটা অবশ্যই মোহনবাগানকে স্বস্তি দেবে কারণ এই জয়টা তাদেরকে আত্মবিশ্বাসী করতে সাহায্য করবে ম্যাচ শেষে কোচ ডেগি কার্ডোজো তিনিও কিন্তু একই কথা বললেন যে অবশ্যই এই জয়টা আত্মবিশ্বাস দেবে তবে রিল্যাক্স হওয়ার কোনো জায়গা নেই অবশ্যই এই জয়ের ধারাবাহিকতা বজায় রাখতে হবে পাশাপাশি তারা যে এগোচ্ছে সেটা কিন্তু ম্যাচের ফলাফল দেখেই বোঝা যাচ্ছে চলুন ম্যাচ শেষে কি বললেন মোহনবাগান কোচ ডেগি কার্ডোজো শুনে নেওয়া যাক তার মুখ থেকেই ऐसा ये नहीं है एक uh, मैंने प्लेयर को बोला था इवन बिफोर आई स्पोक बिकॉज दे वेर शोइंग रियली गुड बॉडी लैंग्वेज इन इन द इन द ट्रेनिंग इवन कल हमारा ट्रेनिंग जो था आई ट्रेन विथ फ्यू प्लेयर्स बाकी सब लोग फर्स्ट टाइम मेता देवन द डोर विच बी प्लेडल रिजल्ट वॉज गुड वी वॉन द टीम But the attitude of the players were, uh, was good because uh, everyone, all the young, young players, they want to get into the first team. Who our first motive, and from our side, we want them to develop, you know, and get get into the first team. That is our first prefer. Players playing, getting game time in the first team. Uh, coming back to today's, today's game, we both uh, chances create, yeah, but convert can to convert where we I feel uh, we need to focus on that, you know. Uh, हमारा प्रोसेस आ रहा है बट उनके फिनिशिंग पे फोकस करना पड़ेगा इन द सेकेंड हाफ आफ्टर इट वॉज अ सेल्फ गोल जो uh, उनका जो मिस्टेक हुआ बट आफ्टर दैट वो हमारा हमारे लिए थोड़ा एक पॉजिटिव रहा और uh, हम लोग वो अपॉर्चुनिटी यू नो वी टूक दैट अपॉर्चुनिटी एंड वी अकॉर्डिंग टू गोल्स एक स्ट्राइकर को के लिए गोली चाहिए यू you नो know, uh, इफ स्ट्राइकर गोल नहीं करेगा तो उसका कुछ ये नहीं है टीम में एंड सोइल यू नो इज़ अ गुड प्लेयर मेंटली वेरी स्ट्रांग डिटमाइंड टू यू नो मेक वेरी गुड फुटबॉल एक्शंस इन द गेम एंड वो एक्टिव प्लेयर है you know? and, uh, वो हमारे लिए प्लास्ट पॉइंट है दैट ही स्कोरिंग गोल्स नाउ एंड टू स्कोर एंड टू विन द गेम्स यू नेट टू स्कोर गोल्स इफ वी कैनॉट बेनिटेट फ्रॉम इट बिटवीन मैंने बोला था प्लेयर लोगों ने फ्लैग भी यूज़ करो एंड हमारा ऐसा भी है कि वी वेर ट्राइंग टू कम्बाइन गेट द बॉल द फ्लैन इन गेटिंग प्रोसेस डेट वॉज आर प्लान फॉर दिस गेम इफ क्योंकि हम लोग थ्री फोर थ्री फॉर्मेशन देखे जाता था और uh, ज़्यादा ज़्यादा हम लोग को चाहिए था ज़्यादा प्लेयर अपफ्रंट होना चाहिए जो तीन जो है और ओवरलोड पर निकले अटैकिंग करने सो दैट वॉज आर मोटिव एंड इट वर्क फॉर अस नो आर विंगर्सो वेर मूविंग हाई एंड द स्ट्राइक्रिए क्रिएटिंग स्पेसिस बिहाइंड टू फॉर फुल बैक्स आई मीन द फिंगर्स टू ओल एव सो दैट वॉज आर प्लेन एंड इट वर्क एंड ऐसा इवन फर्स्ट साफ में हमको गोल नहीं मिल रहा था ए प्लेयर को बोला हमारा बैट टैक है एंड वी कैनॉट कंटिन्यू दैट और ये ये ओवरकम करने के लिए हमको गोल गोल चाहिए एंड देट इज वॉट वॉट बी गॉट एंड नो इट वॉज अ गुड गेम एंड आई हैप्पी विद द परफॉर्मेंस ऑफ द बॉयज कॉन्फिडेंट वी ऑब्वियसली इट विलो दैट कॉन्फिडेंस विल बट वी कैनॉट रिलैक्स हम रिलैक्स नहीं कर सकते दिस इज अम ऑफ फुटबॉल वेयर देर इज विनिंग देर इज लूजिंग कैन यू वूज पॉइंट बट वी कैनोट रिलैक्स एज अड अलीयर जो पिछले मैच जो सी एवेल का जो हम खेला इट वॉज आर गेम हमारा गेम था बट पेनल्टीज हम लोग कन्वर्ट नहीं किया एंड uh, उधर से मैं बोला था लोगों की वी विल नेवर लुक बैक जस्ट just पुशिंग यू नो वो अंडरस्टैंडिंग भी हो रहा है अभी टीम के साथ एंड वी आर प्रोग्रेसिंग वेल एवरी डे इज ए लर्निंग यू नो एवरी डे हर क्लोज डिफरेंट सिटेश आता है गेम में और वो हमको एक्टिफाई करना पड़ता है ना अभी ये मैच में हमको और फिनिशिंग काम करना पड़ेगा यू नो इन द बैक हम लोग देखें क्योंकि ओपोनर भी, भी इतना प्रेस नहीं कर रहा था वी आर गेटिंग अवे फ्रॉम द फर्स्ट प्रेशर थोड़ा कॉम्बिनेशन चाहिए दैट एक नो स्पेशली यूजिंग दो सेंट्रल चैनल्स सो विल बी वर्किंग ऑन दैट और uh, जैसा आपने आपने पूछा है यस yes, वो जब टीम स्टार्ट करता है अच्छा हमको फोर टू सिक्स वीक्स ऑफरी सीजन चाहिए जो हमको वो टाइम पे इतना हम नहीं किया और नहीं किया हमको टाइम नहीं मिला वो टाइम पे बट नाउ वी आर गेटिंग देयर यू नो दैट अंडरस्टैंडिंग इज देयर एवरी प्लेयर नोज ईच प्लेयर्स इंडिविजुअल रोल्स ऑल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज অন্যদিকে আজকে সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত ছিলেন বাগান রিজার্ভ টিমের অন্যতম একজন ফুটবলার রাজ বাসফোর তিনি কিন্তু এই দলের রক্ষণটাকে নেতৃত্ব দেন সবসময় তবে এই দলের মধ্যে একটা সমস্যা সবসময় লক্ষ্য করা যাচ্ছে যে গোল করার পরেও টেক গোল করার পরেও বারবার গোল হজম করতে হচ্ছে তো এই সমস্যাটা নিয়ে কি বলছেন রাজ বাসফোর শুনে নেওয়া যাক তার মুখ থেকেই এটা হয় সামটাইম হয়ে যায় আমরা ওটা ধরে রাখতে পারছি না ওটা ওটা ফোকাস করতে হবে আমাদের আমাদের মানে কমিউনিশান আরও বাড়াতে হবে আমরা আরও কমিউনিকেট করতে হবে প্লেয়ারকে আমাদের মধ্যে ওটা হচ্ছে না আমরাও চাই যে ক্লিনশিট থাকুক টিমে একটা সব সব টিমই চাই একটা ক্লিনশিট রাখা দরকার আমাদের হচ্ছে না এটা আমাদের ফল্ট আমাদের ডিফেন্ডারদের তো এটা আশা করি আর হবে না অন্যদিকে আজকের হ্যাট্রিক হিরো সুহেল আহমেদ বাট তার তিন গোল তার হ্যাট্রিক কিন্তু আজকে মোহনবাগানকে তিন পয়েন্ট এনে দিয়েছে পাশাপাশি অবশ্যই এই জয়টা এনে দিয়েছে এবং দেখতে দেখতে সুহেল বাটের কিন্তু চলতি কলকাতা লিগে সাতটা গোল হয়ে গেল অবশ্যই নিজে আত্মবিশ্বাসী পাশাপাশি দলকে সাহায্য করতে পারছেন ভালো লাগছে গতকালই মোহনবাগান দিবসে তিনি কিন্তু গত মরশুমের বর্ষ সেরা উদীয়মান ফুটবলার হিসেবে পুরস্কৃত হয়েছেন সমস্ত কিছু নিয়ে কি বলছেন সুহেল আহমেদ বাট চলুন শুনে নেওয়া যাক তার মুখ থেকেই ये मतलब हर एक हर एक प्लेयर के लिए ये बेस्ट खेलेंगे एड्रिक मारना ये एड्रिक मैं टीम को डेडिकेट करता हूँ क्योंकि टीम की वजह से मुझे नहीं लगता है ये पॉसिबल होता और टीम का सेक्रीफाइस टीम का हार्ड वर्क कोचेज़ का सेक्रीफाइस उनका हार्डवर्क हम पे मतलब कितना हाँ करते हैं तो सब स्टाफ को मतलब पूरा टीम को ये डेडिकेट करूँगा कि मतलब उनकी हार्ड वर्क की वजह से मतलब मैं ये एट्रिक मार पा रहा हूँ और तो वैसे मैं खुश हूँ क्योंकि अभी मैं मतलब यही चाहता हूँ कि मुझे टॉप स्कोरर रहना है कोलकाता लीग में तो भी मैं एम है। ये मतलब कॉन्फिडेंट की बात नहीं है क्योंकि इसमें हार्ड वर्क भी बहुत है हार्ड वर्क मैटर करता है जो लास्ट सीज़न लास्ट सीज़न में टॉप स्कोर नहीं आ पाया क्योंकि मैं अंडर ट्वेंटी थ्री में चला गया था नेशनल टीम में तो अभी जब मैं प्री सीज़न में आया तो मेरा एम यही था कि मतलब जितना हो सके जितना चांस आए वो कन्वर्ट करने के लिए क्योंकि एक स्ट्राइकर का मतलब यही एम होता है कि वो गोल करे तभी वो स्ट्राइकर मतलब अपनी टीम को हेल्प कर सकता है तो मेरा भी यही एम है कि मतलब जितना हो सके उतना टीम को हेल्प करे गोल सेट तो नहीं करता क्योंकि जब गेम में उतरता है तो अलग अलग सिचुएशन मिलता है तो एम यही रहता है कि मतलब टीम को हेल्प करना है टीम को मतलब जो जो कोच बोलता है वो सब करना है तो यही एम रहता है कि आगे आगे जाके मतलब गोल तो मिलेगा चांस मिलता है तो मेरा फोकस ये है कि वो सब कन्वर्ट करना है वो तो उनसे मैंने बात किया था मतलब वो यही बोलते हैं कि मतलब जितना स्ट्राइकर हो सके उतना मतलब बॉक्स में रहे बॉक्स में रहते ही मतलब स्ट्राइकर को ज़्यादा गोल मिलता है तो अरमान अरमान्डो ने भी मुझे बहुत कुछ किया लास्ट सीज़न जेसन ने भी बहुत कुछ किया तो ये सब सीनियर से मतलब यही सीखता हूँ कि मतलब कैसे मतलब वो एक्सपीरियंस को मैं मतलब यूज़ कर सकता हूँ कि एक्सपीरियंस को कैसे यूज़ कर सकता हूँ तो अभी पूरा सीज़न पड़ा है अभी आगे देखते हैं इन होता है मतलब ये मतलब ये इंस्पायरेशन मतलब हार्डवर्क है क्योंकि जब तक हार्ड वर्क इसमें इन्वॉल्व नहीं होता होगा तब तक मुझे नहीं लगता है ये, ये सब आता रहेगा और टीम का भी हाथ है इसमें कोच का हाथ है स्टाफ का हाथ है तो सब का हाथ रहता है इसमें मतलब लास्ट टाइम लास्ट सीज़न मुझे मतलब इस बार लास्ट सीज़न का अवार्ड मिला तो लास्ट सीज़न भी जो कोच थे उनकी वजह से मतलब वो, ये सब हुआ है टीम की वजह से ये सब हुआ है तो इस सीज़न भी अच्छा करेंगे मुझे टारगेट तो नहीं है मेरा अपना मतलब रहता है कि मैं ट्रेनिंग जाऊँ अपना हार्डवर्क करूँ मतलब जितना हो सके मैं उतना सीनियर टीम को हेल्प करूँ तो मेरा यही एम रहेगा कि मतलब जो आपने बोला भी आगे जैसा है मैं कर लेना है तो ये सबसे मतलब अभी सीखने को बहुत मिलेगा क्योंकि उन सब के पास मतलब बहुत एक्सपीरियंस है तो अभी सीनियर टीम में जाके मतलब अपना एम यही रहेगा कि अपॉर्चुनिटी हाँ मिले। अपॉर्चुनिटी मिलेगा ऑफकोर्स आई यूज इट तो जब भी अपॉर्चुनिटी मिलता है तो आई शुड बी यूज इट गुड गुड নৈহাটি স্টেডিয়াম থেকে সৌরভ মুখার্জি রে